अगर आप भी 1 एकड़ से 4 से 5 साल में अच्छा खासा प्रॉफिट लेना चाहते हैं, 50 से 60 लाख का प्रॉफिट लेना चाहते हैं, तो ये जो मेरे हाथ में आप पौधा देख रहे हैं, ये सलाजीत का पौधा है। तो भाई सलाजीत का पौधा नहीं है, या सफेदे का पौधा है। तो ये मेरे हाथ में आप जो पौधा देख रहे हैं, इसकी आप हाइट चेक करें, 4 से 4.5 फीट पौधे की हाइट है। तो ये हमारे बहुत ही प्यारे भाई हैं गुजरांवाला से, जिन्होंने हमसे 10,000 पौधे मंगवाए, और ये हमारी डिलीवरी जा रही है गुजरांवाला के लिए। अगर आपके पास ज़मीनें ज़्यादा हैं, उससे आप अच्छा खासा प्रॉफिट लेना चाहते हैं, तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा कि आप इस सफेदे के पौधे लगा सकते हैं, क्योंकि इसकी मार्केट में अच्छी खासी इसकी डिमांड है। तो अगर आपको भी सफेदे के अच्छे बड़े पौधे चाहिए, 3 से 4 फीट हाइट में पौधे चाहिए, हमारे व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता कर सकते हो। हमारी ऑल पाकिस्तान डिलीवरी है।